हाय गाइस, मेरे घर पर ये किचन गार्डन में ये सफ़ेद अजवाइन का पौधा है। इसे कर्पूर बल्ली भी कहा जाता है और सर्दी खांसी की ये खास दवा है। कर्पूर बल्ली का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए और ये अस्थमा में अच्छा काम करती है। शहद के साथ खाई जाती है। अजवाइन जैसी खुशबू आती है और चटनी भी बनाई जाती है, कचौड़ी भी बनाई जाती हैं, इसके पकोड़े भी तले जाते हैं। ये काफ़ी चीज़ों में ये फ़ायदा करती है, काफ़ी रोगों में। और इसे कटिंग करके घर में लगाना चाहिए। अगर मेरा चैनल सही लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर भी करें। धन्यवाद। मैं प्रवीण राजपूत। देखो कैसे